फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू अवर चैनल बॉटिकल गार्डन। तो आज हम लोग लगाने जा रहे हैं चिली प्लांट। चलिए देखते हैं कैसे लगता है चिली प्लांट। सबसे पहले हम लोग मिट्टी को जो है वो अच्छे तरीके से निकाल लेते हैं। और बुरी मिट्टी है, देख रहे हैं जैसे आप, और मिट्टी अच्छे से निकल जाए बाहर। फिर उसके बाद हम लोग जो है पेड़ लगाएंगे, प्लांट लगाएंगे। चिली प्लांट, चिली जो है घर में खाने पीने में बहुत यूज़ होती है, आप लोग जानते ही होंगे। कोई भी सामान आप लोग घर पे बनाते हैं तो उसमें ज़रूर लगता है। देखिए फ्रेंड्स, यही मेरा चिली प्लांट। देखिए इसके रूट्स हैं, ये देखिए इसके रूट्स हैं। हमने रूट सहित मार्केट से खरीद रखा है। और ये देखिए इसके सारे लीव्स हैं एंड ब्रांचेस हैं। देखिए आप देख सकते हैं। चलिए अब हम लगाते हैं। अब हम लोग प्लांटेशन करने जा रहे हैं। अब फाइनली हम लोग का चिली प्लांटेशन हो चुका है, अच्छे से लग चुका है। चलिए अब हम लोग इसमें जो है वाटरिंग भी कर देते हैं। फ्रेंड्स, ये रेनी डे चल रहा है, जिसकी वजह से ज़्यादा वाटरिंग करने की ज़रूरत नहीं होगी। बस थोड़ी सी वाटरिंग कर देंगे हम लोग, जैसे हो जाएगा। और जो है वो मतलब कि अच्छे से हम लोगों ने कर दिया है। अब ये ठीक है। तब तक के लिए थैंक्स। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, टेक केयर।